स्टूडेंट्स, आज मैं आपको क्लास 10 की पोएट्री का चैप्टर 3, जिसका नाम है द विलेज सॉन्ग, और इसके ऑथर हैं सरोजनी नायडू। तो मैं विलेज सॉन्ग को एक्सप्लेन करूंगा। इससे पहले मैं आपसे अपेक्षा करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अच्छी ना लगे तो डिसलाइक करें, और आप चैनल पे किस प्रकार का वीडियो चाहते हैं एजुकेशन से संबंधित वह कमेंट बॉक्स में बताएं। ये जो पोयम है, माँ बेटी के बीच का वार्तालाप है। इसमें माँ अपनी बेटी को भौतिक सुखों को भोगने के लिए प्रेरित करती है, उकसाती है, और बेटी प्राकृतिक सुखों को, आध्यात्मिक सुखों को पाना चाहती है। उसे भौतिक सुख नश्वर लगते हैं। तो इस विषय पर माँ और बेटी के बीच के वार्तालाप को इस पोयम में बताया गया है। पहले स्टंजा पे आते हैं। हनी चाइल्ड, हनी चाइल्ड, फाइदर आर यू गोइंग, वुड यू कास्ट योर ज्वेल्स ऑल टू द ब्रीजेज ब्लोइंग, वुड यू लीव द मदर्स हु ऑन गोल्डन ग्रेन हैज फील फॉर हैज फीड फॉर यू, Would you grieve the lover who is riding forth to wed you? प्रथम स्टैंजा का मीनिंग कुछ इस तरह से है। इसमें एक माँ अपनी बेटी को संबोधित करते हुए कह रही है, प्यारी बच्ची, प्यारी बच्ची, whither are you going? फीदर इंग्लिश का एक पुराना वर्ड है जो अब प्रचलन में नहीं है, जिसके जगह पे अब हम वेयर का यूज करते हैं। तो इसका अर्थ होगा, तुम कहाँ जा रही हो, प्यारी बच्ची तुम कहाँ जा रही हो। वुड यू कास्ट योर ज्वेल्स ऑल टू द ब्रिजेज ब्लोइंग, क्या तुम अपने गहनों को हवा में फेंक दोगी, बिखेर दोगी। वुड यू लीव द मदर्स हु ऑन गोल्डन ग्रेन्स हैज फीड फॉर यू, क्या तुम अपनी माँ को भी छोड़ दोगी जिसने तुमको सोने के दाने, ग्रेन्स का मतलब अनाज के दाने होता है, तो यहाँ पर है अर्थ सोने के निवाले, जिसने तुमको सोने के निवाले खिलाकर पाला है। वुड यू ग्रीव द लवर हु इज राइडिंग फोर्थ टू वेड यू, क्या तुम अपने प्रेमी को, अपने होने वाले पति को छोड़ दोगी जो सवार होके आ रहा है। फोर्थ मतलब चारपाए पे सवार होके आ रहा है, मतलब घोड़े पे सवार होके आ रहा है, टू वेड यू, तुमसे शादी करने के लिए। तो पहले स्टंजा का पूरा अर्थ फिर से मैं बोल दूं। प्यारी बच्ची तुम कहाँ जा रही हो, क्या तुम अपने गहनों को, अपने आभूषणों को हवा में बिखेर दोगी, फेंक दोगी, क्या तुम अपनी उस माँ को छोड़ दोगी जिसने तुमको सोने के निवाले खिलाकर पाला है, क्या तुम अपने प्रेमी को या अपने होने वाले पति को छोड़ दोगी जो घोड़े पे सवार होके तुमसे शादी करने के लिए आ रहा है। अब दूसरे स्टैंजा में बेटी अपनी माँ के प्रश्नों का जवाब दे रही है। मदर माइन टू द Wild forest I am going, where upon the champa bogs
The champa birds are blowing to the quail haunted river eyes where lotus lilies glister. The voice of the fairy folk are calling me, oh listen. Meri maa, main jungle mein ja rahi hoon. Jahan par चंपा की टहनियों पर, चंपा की शाखाओं पे, चंपा की कलियां खिल रही हैं. टू द कोयल हॉन्टेड रिवर आइस फेयर लोटस लिली ग्लिस्टर, जहां पे कोयल के कूकने की आवाज भरी हुई है, छाई हुई है, और नदियों के टापू पे जा रही हूँ, जहाँ पर कमल और लीली के फूल खिले हुए हैं या चमक रहे हैं. द वॉयस ऑफ द फेरी फोक आर कॉलिंग मी, ओ लिसन. परियों की आवाज़ मुझे बुला रही है, जरा सुनो. अब बेटी ने दूसरे स्टैंजा में जवाब दिया है अपनी माँ को, मेरी माँ मैं जंगल जा रही हूँ, जहाँ पे चंपा के टहनियों पर, चंपा की शाखाओं पे, चंपा की कलियाँ खिल रही हैं, जहाँ पे कोयल की मधुर आवाज़ छाई हुई है, कोयल कूक रही हैं, और नदियों के टापू पे जा रही हूँ, जहाँ पे कमल और लीली के फूल खिले हुए हैं या चमक रहे हैं, और मुझे परियों की आवाज बुला रही है, जरा सुनो. अब तीसरे स्टैंजा पे आते हैं. हनी चाइल्ड द वर्ल्ड इज फुल ऑफ प्लेजर ऑफ ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स एंड सैंडल सेंटेड लीजर. योर ब्राइडल रोब्स आर इन द लूम सिल्वर एंड सेफ्रॉन ग्लोइंग. Your bridal cakes are on the hearth. Oh, whither are you going? तीसरे स्टैंजा में माँ फिर से अपनी बेटी को समझा रही है, संसार के सुखों को बता रही है, संसार के सुखों का प्रलोभन दे रही है, और ऐसा करते हुए उसकी इच्छा है कि उसकी बेटी जंगल में न जाए, संन्यास न ले. प्रिय बच्ची, ये जो संसार है खुशियों से भरा हुआ है, सुखों से भरा हुआ है. अब ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स एंड द सैंडल सेंटेड लेजर्स, और यह संसार में जो सुख हैं, जो खुशियां हैं, वो कैसी हैं? वो वैवाहिक गीतों से भरी हुई हैं, पालने के गीतों से भरी हुई हैं. मतलब जब बच्चा होता है तो पालने पर जो गीत माँ गाती है उसका भी अपना सुख होता है, और विवाह के समय जो गीत गाए जाते हैं वह भी काफ़ी सुखदायक होता है, और इसके बाद के जो फुर्सत के पल होते हैं वो चंदन की खुशबू से भरे होंगे. तो ये सब खुशियां हैं इस संसार में. योर ब्राइडल रोब्स आर इन द लूम, तुम्हारा जो वैवाहिक पोशाक है, तुम्हारा जो दुल्हन का पोशाक है, वह लूम में है, मतलब तैयार हो रहा है, बन रहा है. सिल्वर एंड सेफ्रॉन ग्लोइंग, और उस पर चांदी चमक रही है, और सेफ्रॉन रंग का, सेफ्रॉन मतलब पीले रंग का है या केसरिया रंग का है. तो तुम्हारा जो दुल्हन का पोशाक है वो लूम में है, उसमें चांदी चमक रही है और केसरिया रंग भी चमक रहा है. योर ब्राइडल केक्स आर ऑन द हर्थ, हर्थ मतलब भट्टी है, और तुम्हारा जो वैवाहिक केक है, विवाह में जो केक तुमको खाना है, वो भी तैयार हो रहा है, भट्टी पर है, पक रहा है. ओ फिदर आर यू गोइंग, ओ तुम कहाँ जा रही हो इन सुखों को छोड़कर. अब चौथे स्टैंजा में बेटी फिर से जवाब दे रही है. द ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स हैव कैडेंस ऑफ सारो.
the laughter of the sun to the day, the wind of death tomorrow. For sweeter sound the forest notes, where forest stream are falling, O mother mine, I cannot stay, the fairy folk are calling. ये जो वैवाहिक गीत हैं और जो पालने के गीत हैं, इसमें दुखों का आलाप भरा हुआ है। बस बाहर से लगता है कि वैवाहिक गीत में सुख है या पालने के गीत में सुख है, अगर देखा जाए तो वास्तविकता में इसमें दुख भरे हुए हैं या दुख के आलाप हैं। The laughter of the sun today, the wind of the death tomorrow. ये जो खुशी की लहर आज दिख रही है, कल यह दुख का या मृत्यु का झोंका बन जाएगा। ये सुखों की या खुशियों की जो लहर है, वह कल दुख का झोंका बन जाएगा या मृत्यु का कारण बनेगा। For sweeter sound the forest notes, where forest streams are falling. जंगल की वह मधुर आवाज, जंगल की आवाज से मतलब है इसमें पंछी कलरव करते हैं और हवा बहती है तो पत्तों से भी एक मधुर संगीत बजता है। तो जंगल की वो मधुर आवाज़, जहाँ पे जंगल के झरने झरने गिर रहे हैं, जंगल में झरना वगैरह भी होता है, तो जंगल की वो मधुर आवाज़ और जंगल की वो मधुर आवाज़ जहाँ पे झरने से पानी या झरना गिर रहा है, ओ मदर माइन आई कैन नॉट स्टे, द फेरी फोक आर कॉलिंग। ओ मेरी माँ, मैं अब इस स्थान पे, इस दुनिया में, इस संसार में, जिसे तुम सुख का सागर कहती हो, यहाँ पे नहीं ठहर सकती, मुझे परियाँ बुला रही हैं। चौथे स्टंजा का अर्थ फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूँ। वैवाहिक गीत और पालने के गीत सुख का कारण नहीं है, इसमें सुख नहीं है, बल्कि यह दुख का आलाप है। आज की जो खुशी है, आज का जो सुख है, उसमें कल मृत्यु का झोंका आएगा, उसमें मृत्यु का झोंका है। और जंगल की वह मधुर आवाज़, जहाँ पे जंगल में झरना बह रहा है, मैं वहाँ जा रही हूँ। ओ मेरी माँ, मैं यहाँ पे, जिसे तुम समझती हो कि सुखों का सागर है या संसार, मैं इस स्थान पे नहीं ठहर सकती, मुझे परियाँ बुला रही हैं।